चला हुआ है। तो अब कोशिश करेंगे शायद कर ले सकते जाएंगे जाएंगे हम जाएंगे मिलता पावर मिलता मिलता पावर नहीं जाएंगे मिलता जाएंगे चलो तो भाई ट्रैक्टर में नाम कर रहा है ये ट्रैक्टर लाने जाए भाई बहुत बुढ़ मिल गए मुझे नहीं चलेंगे और हो रहा था मेरी गेम लोड नहीं हो रही क्या बात है भाई बंदा भी उधर लैंड कर गया है तो मैं क्या समझ लो आ गया ये पिस्टल मिल जाओ भाई प्लीज अब थे इसका स्कोप मिल गया ओ भाई छोड़ दो मुझे बंदा इधर यार हो जाए बंदा बहुत आसान नहीं है मुझे तो बंदा ही लग रहा है बंदा ही है भाई It doesn't count. It doesn't count even. It doesn't even count. काउंट नहीं कर रहा यार वो ना बंदे वो थोड़ा सा एक्सक्यूज वो बहुत तेज आए थे यार नहीं कंट्रोल होता बंदे से यार मुझे शॉटगन थी मेरे पास यार नहीं मिल रही पिस्टल नहीं ऐसे तो नहीं करते हैं ना यार तो चलो चैलेंज से थोड़ा बाहर हो गया अब चैलेंज स्टार्ट हो रहा है बस ये मिल गई स्टाइल लेट्स गो बी शो पिक अप ऑल द एमोस ओके जी ये देखो बोट आ गया पीछे देखो पीछे बोट मर जाए लग रहा है भाई मुझे नहीं लग रहा भाई ओके ओ भाई बहुत फिर भी इन्हें मार दिया है चलो नहीं गन नहीं पकड़नी बस मैंने वो चीज़ें पकड़नी है बाकी गन को ड्रॉप कर देंगे तो भी जाओ हेलमेट तो मिल जाए अब नहीं ये बहुत अच्छी मतलब वो है अपन ये वाला लगता है बोर्ड बोर्ड और मिले फुल तो अच्छे हैं पंप मिल रहे हैं मुझे पीएम अच्छी मिल गया ना मेरे फेवरेट है भाई पिस्टल ये एक बड़ा सिक्कल से मारेगा बहुत मिलेगा तो
हरकत का कोई पता नहीं भैया। वो फ्लेयर लगता ख़राब चला दिया। चलो ओ 2 and 4 यार कैसे प्रेशर शिट यार। आई डोंट वांट टू लीव दैट ब्रो। यार बहुत दुख हो रहा है यार शिट। ये यार सर कसर में आ रहा है मुझे। मैच हो रहा है इसको। दूसरा गेम खेलना। तो ये लग रहा है मुझे बंदा। हाँ बंदा बंदा बोर्ड है। इसको जिकल से मारेंगे। इसको जिकल से मारेंगे। जिकल से मारेंगे। इधर आ बेटा इधर आ इधर आ इधर आ इधर आ इधर आ इधर आ। तेरी है। यार जिकल से कितना मजा आता मारने का भाई। ये देखो यूएमपी का पूरा सामान पकड़ा हुआ है भाई। उसके कपड़े पहन। चलो नहीं आई कैन नॉट यूज द यूएमपी। आई कैन ओनली यूज पिस्टल्स। तो भैया मैं लैग क्यों हो रही है अभी। ये देखो स्कोप मिल रहा है। हर चीज़ मिल रही है पर मैंने उठानी नहीं है। आपको पता है मैंने क्यों नहीं उठानी। दिस इज अ चैलेंज। फ्रैगन उठा सकते हैं। हाँ फ्रैगन उठा सकते हैं। नंबर 16 पड़ी हुई है सामने। नंबर 16 पड़ी हुई है। स्कोप वगैरह चीज़ गिरा दो। यार का सप्रेसर भी कराना पड़ना है मुझे। भाई ग्रेनेड के तो गया अभी तो देखा। उठा ली। ओ गाड़ी मिल गई। गाड़ी खड़ी है उधर। बैग है पास। ये जगह तो एक्चुअली बच्चे चाहिए। जो चाहिए या वो मिल जाएगा। कहते हैं हाँ सब पैसे मिल जाएंगे। मुझे यहाँ वो होती है जो स्कॉर्पियन वाली पिस्टल वो अच्छी है भाई। वो ले लो। वो मिल जाए ना वो बेहतर है। ये वाली दोनों बहुत घटिया पिस्टल है। वो सामने मेरा बंदा है फिर से। बहुत लग रहा है मुझे। बहुत बहुत लग रहा है। वो यार घर के पास भाई इसमें गाड़ी के नीचे देना देखना। ये ओ शिट भाई बहुत बहुत शिट शिट बहुत शिट बहुत भाई। शिट ब्रो। मैं समझ रहा था सारे के सारे बोट आएंगे तो भाई सही पूरा स्क्वाड था भाई। सोलो स्क्वाड ऊपर से थे हम। शिट। अच्छा तो भाईजान यही था चैलेंज। क्या करें अब सक्सीड तो हो ही नहीं पाए। अब जितना किया है वो शॉटगन वाले किल वो माफ़ कर देना यार। वो ज़रा बच्चे के लिए किए थे। ओके।